दोस्तों स्वागत है आपका चाय की प्यारी सी दुनिया में, जहां हर चाय के पास है अपनी एक खास कहानी। हेलो दोस्तों, मैं हूँ जिंजर। अगर आपके गले में खरश है, सर्दी लग रही है, तो मुझे पी लीजिए। अगर बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल या एक्स्ट्रा फैट परेशान कर रहा है, तो ग्रीन टी आपके दिल को रखे हेल्दी और लाइट। सर्दी, खांसी और कम इम्यूनिटी के लिए हल्दी वाली चाय बने आपकी बॉडी की नेचुरल शील्ड। स्ट्रेस कम करना हो और इम्यूनिटी बढ़ानी हो, तो रोज तुलसी की चाय से दिन की शुरुआत कीजिए। हर चाय का अपना फायदा, हर सिप में सेहत। आज आप कौन सी चाय चूज करोगे?